গুড মর্নিং। আজ এই ভিডিওটির মাধ্যমে আমি আপনাদেরকে TU-142 এয়ারক্রাফট মিউজিয়ামটি সম্পূর্ণ দেখাবো, যেটি ভাইজ্যাগে অবস্থিত। সম্পূর্ণ ভিডিওটি দেখুন, আশা করি অবশ্যই আপনার পছন্দ হবে। থ্যাংক ইউ। ओके, आज आपने जो एयरक्राफ्ट देखा उसका नाम TU-142 है। 1984 रशिया से 8 प्लेन हमने खरीदे और 1988 में इंडियन नेवी की सर्विस में उसको कमीशन किया गया। सो इट्स ए नेवल एयरक्राफ्ट। 81 से लेकर 2017 29 साल इंडियन नेवी को इसने सर्विस दी। उसके बाद 8 प्लेन को डिकमीशन किया गया। डिकमीशन करने के बाद नेवी का जो बेस रजाली INS रजाली तमिलनाडु में आपको सारे प्लेन वहाँ रख दिए थे। अब जब म्यूजियम प्लान हुआ विशाखापट्टनम में बनेगा, रजाली से एक प्लेन यहाँ फ्लाई करके लाया गया। एयरपोर्ट पे लैंड होने के बाद प्लेन को डिसमेंटल किया, जितने भी पार्ट्स उसके थे छोटे बड़े यहाँ पर ला करके अगेन इट वॉज रीअसेंबल्ड। सो ये प्लेन और ये प्लेन के जितने भी पार्ट्स अंदर डिस्प्ले किए गए हैं ये सब कुछ ओरिजिनल है। अब 2 काम के लिए था ये प्लेन। पहला काम अपना जो पूरा समुद्र का एरिया, कोस्टल एरिया जो बोलते हैं, उस पर सर्वेलेंस करना। 3 नेशन कवर करते थे ये प्लेन, बांग्लादेश, पाकिस्तान, श्रीलंका, और टाइम लगता था अप एंड डाउन 8 घंटे। दूसरा काम, दुश्मन की कोई सबमरीन अगर हमारे पानी में आई, ये प्लेन उसको सर्च करके उसको डिस्ट्रॉय करने का काम करता। सो ये एंटी सबमरीन वॉरफेयर एयरक्राफ्ट है। 8 घंटे की जो जर्नी है, अगर फ्यूल कम हो गया प्लेन आगे नहीं जा सकते, प्लेन से ही मैसेज भेजा जाएगा कंट्रोल टावर हेडक्वार्टर्स दोनों कि हमारे पास फ्यूल नहीं है, तो वहाँ से फ्यूल टैंकर ऐसा भेजेंगे और ये फ्यूल टैंकर TU को ऊपर हवा में ही रिफ्यूल कर देगा। इट कैन बी रिफ्यूल्ड इमीडिएटली, उसमें ये प्रोविजन है, उसको इमरजेंसी लैंडिंग नहीं करनी। ओके, ये आदमी, इसका नाम था आंड्रे टुपोलेव। ये एक रशियन आर्मी ऑफिसर था, यानी ही वाज एरोनॉटिकल इंजीनियर जिसने ये प्लेन बनाया। तो उसके नाम टुपोलेव के ऊपर से ये TU प्लेन का नाम रखा गया। 142 इज द सीरीज। अब ये 142 को डिज़ाइन करने के अलावा जितने भी दूसरे प्लेन इसने डिज़ाइन किए वो देखिए ऊपर हुआ फोटोज, सबके साथ में देखिए TU है, मतलब पूरी टुपोलेव सीरीज है वो, ऑल डिजाइन बाय टुपोलेव ब्यूरो। अब उसको एक इंस्पिरेशन, एक आइडिया कहाँ से मिली, ऐसा ही प्लेन बनाना है। उसने आइडिया ली ये बर्ड एल्बेट्रोस, ये साइबेरियन बर्ड, इट्स अ सी बर्ड। हमेशा ये समुद्र के ऊपर ग्लाइड करेगा, समुद्र के ऊपर आकर बैठेगा। बॉडी उसकी देखिए बहुत छोटी है, एंड कंपेयर टू द बॉडी विंग्स बहुत ज़्यादा लंबी है। लंबी विंग्स की मदद से ये बर्ड बहुत ही ऊपर हाई एल्टीट्यूड पे फ्लाई कर सकता है। अगर ये चाहे तो कंटिन्यू 1 साल 2 साल 3 साल ऊपर ग्लाइड करते ही रहेगा। ये भूख लगेगी समुद्र से मछली खा के, समुद्र का पानी पी के अगेन चेंज फ्लाई है। उसको अगर रेस्ट करना है, हवा में ग्लाइड करते करते ये सो जाएगा, नीचे आना नहीं है उसको। अब ये प्लेन को कंपेयर किया जाता है बर्ड एल्बेट्रोस के साथ। तो जैसे इसकी बॉडी छोटी है, प्लेन आप देखिएगा बाहर से एकदम नैरो बॉडी, लंबी विंग्स है। तो TU की विंग साइज 50 मीटर, विंग टू विंग स्पैन 50 मीटर्स, बहुत ही ऊपर उड़ता ही है। तो TU इट कैन फ्लाई अबाउट 30,000 फीट, हवा में सो जाता है। तो ये प्लेन में 4 इंजन लगते हैं। चारों इंजन को अगर एक साथ ऊपर बंद कर दिया जाए तब भी ये प्लेन 100 किलोमीटर रेडियस तक ग्लाइड करके जा सकता है आफ्टर शटिंग डाउन ऑल द 4 इंजन्स। उसीलिए कंपेयर किया जाता है बर्ड एल्बेट्रोस के साथ। ओके, अब ये नाम बहुत कॉमन है, आप लोग ने सुना होगा शायद, ब्लैक बॉक्स, टीवी में, पेपर में, कहीं पर भी। ओके, अब ये ब्लैक बॉक्स, ये प्लेन में 2 रहते हैं, वन इन द फ्रंट, वन इन द बैक। फ्रंट में जो है उसको बोलते हैं कॉकपिट वॉइस रिकॉर्डर CVR, पीछे जो है फ्लाइट डेटा रिकॉर्डर FDR। कॉकपिट वॉइस रिकॉर्डर, प्लेन में जो हम 10 आदमी हैं, 10 आदमी आपस में क्या बातचीत करते हैं, प्लेन से बाहर क्या मैसेज गए, बाहर से क्या रिप्लाई है, कंट्रोल टावर हेडक्वार्टर से जितने भी कॉन्टेक्ट्स हुए कहीं पर भी, उन सब चीज़ों की रिकॉर्डिंग ये वॉइस रिकॉर्डर करेगा। डेटा रिकॉर्डर में प्लेन जैसे ही टेक ऑफ करेगा, ऑल द टेक्निकल ऑपरेशंस, पैरामीटर्स, इंजिन्स के, मशीन्स के, ईच एंड एवरी पैरामीटर विल बी रिकॉर्डेड बाय डेटा रिकॉर्डर। अब अगर कहीं प्लेन क्रैश हुआ, रेस्क्यू टीम पहला काम क्या करना है, उसको ढूंढना। मिल जाने के बाद दोनों डिवाइस को हैंड ओवर किया जाएगा इंक्वायरी कमीशन को। पूरी रिकॉर्डिंग सुनने के बाद
they will come to the point that what was the reason of the crash, कौन आदमी रिस्पॉन्सिबल था. उसके बाद वो लोग जो एक्शन लेते हैं वो डिपेंड करता है वो लोग के ऊपर में भी एक्शन. अब ये जो एस्केप म्यूरल में यहाँ दिखाया गया है कि सपोज प्लेन में अगर कोई इमरजेंसी आ गई, कैसे उसको अबेंडन करना है. एग्जाम्पल दिया है यहाँ क्रू नीचे जंप कर रहा है, उसके पीछे पैराशूट है. अब जंप करते करते पैराशूट खुलेगी, अगर समुद्र में जंप करनी पड़ी तो इंडियन नेवी के लाइफ राफ्ट, इंडियन नेवी रेस्क्यू हेलीकॉप्टर, ये सब बचाने के लिए कैसे आते हैं ये सब दिखाया गया है. अब इन सारी चीज़ों का लाइव डेमोन्स्ट्रेशन आप तो अभी आए, लेकिन 4 दिसंबर को एवरी ईयर बीच के ऊपर में यहाँ दिखाया जाता है लाइव डेमो ऑफ ऑल द. ये जो 6 मैनिक्विन हमने रखे हैं उनके नाम और जो रैंक ये रियल है, क्योंकि ये प्लेन जैसा आपको मैंने बोला इट वॉज इन रजानी तमिलनाडु. तमिलनाडु से विशाखापट्टनम लाने वाले ये 6 ऑफिसर्स थे, द लास्ट क्रू ऑन बोर्ड ऑफ TU-142. उनको एक ऑनर करने के लिए उनके मैनिक्विन यहाँ रखे गए हैं. अब प्लेन में जो 10 आदमी हैं, 10 में से 9 फ्रंट कॉकपिट में बैठते हैं. सबसे पहला नेविगेटर, उसके बाद पायलट, को पायलट, सिग्नलर, फ्लाइट इंजीनियर 5. ठीक उसके पीछे इन द सेम कॉकपिट सीनियर नेविगेटर, टेक्निकल ऑपरेटर, सोनिक 1, सोनिक 2 4, 5 और 4 9. फ्रंट कॉकपिट में 9 आदमी बैठने के बाद कॉकपिट बंद, बीच में कोई मूवमेंट नहीं है इन द एयरक्राफ्ट. एकदम एंड में एक कैबिन बनी है अलग, वहाँ बैठता है ये गनर, फ्लाइट गनर, अकेला बैठता है वो एकदम पीछे में. अब उसकी केबिन के बाहर में आप देखिएगा डबल बैरल गन फिक्स की गई है. गनर का काम समुद्र के ऊपर जो कुछ भी हो रहा है उस पर नजर रखना. दुश्मन की कोई बोट आई, कोई स्मगलर आया या दूसरा कोई प्लेन हमारा पीछा कर रहा है, ये सब उसको देखते हैं. अगर कुछ ऐसा हो रहा है उसको ऑर्डर मिलेगा आगे से फायर. जब ये फायर करेगा तो कितना पावर है गन का उसकी, 1 मिनट में 1200 बुलेट्स ये फायर कर सकता है. और गन इट कैन बी रोटेटेड इन 180 डिग्रीज. ओके, ये जो इक्विपमेंट यहाँ रखे हैं, सबसे पहले देखिए एयर मॉडल. एयर मॉडल का काम एयरक्राफ्ट के अंदर जितने भी हाइड्रोलिक सिस्टम्स है उसको ऑपरेट करना, एयर प्रेशर देकर. ऑक्सीजन टैंक 5 रहते हैं ये प्लेन में. एक टैंक में 30 kgs ऑफ लिक्विड ऑक्सीजन, सो 5 में 150 हुआ. 150 kgs का ये लिक्विड टर्बो जनरेटर से एयर कंप्रेस करके यहाँ सप्लाई करने पर इट विल बी कन्वर्टेड इनटू 110,000 लीटर्स ऑफ गैसियस ऑक्सीजन. और वो ऑन डिमांड जिसको चाहिए, जब चाहिए, जितना चाहिए, मास्क पहनना है, स्विच ऑन करना है, ऑक्सीजन सप्लाई मिल सकता है. पीछे सोनोबॉय, सोनोबॉय मतलब सोनार सेंसर्स है. ये प्लेन के ऊपर से तो समुद्र में देख नहीं सकते सबमरीन कहाँ पर है, तो सोनोबॉय को नीचे ड्रॉप करेंगे. हर एक सोनोबॉय के पीछे पैराशूट्स है. प्लेन से जैसे ही बाहर आएगा पैराशूट खुलेगी, सोनोबॉय को धीरे से समुद्र के ऊपर रखेगी. अब उसमें देखिए होल्स है बड़े. होल में से जैसे ही सी वाटर अंदर एंटर होगा, अंदर की सारी बैटरीज, सारे रेडियो, सारे ट्रांसमीटर्स एक्टिवेट हो जाएंगे. और एक्टिवेट होने के बाद सबमरीन के सारे सिग्नल्स ये पिकअप करेंगे. ऑल द सिग्नल्स एंड ऑल द साउंड वेव्स ऑफ द सबमरीन, पूरी डिटेल. और ये सब कुछ पिकअप करने के बाद इट विल बी ट्रांसमिटेड टू द एयरक्राफ्ट. एयरक्राफ्ट में सारे सिग्नल मिल जाने के बाद 3 मिसाइल, 6 बॉम्ब हमेशा प्लेन में रहते हैं. मिसाइल एंटी सबमरीन गाइडेड मिसाइल है. एक मिसाइल में सारे सिग्नल को डाउनलोड करके मिसाइल को नीचे ड्रॉप किया जाएगा. पानी में जाके वो सबमरीन को सर्च करके उसको डिस्ट्रॉय करेगा. ये उसका पूरा प्रोग्रामिंग. अब ये जो 4 इंजन लगते हैं ये प्लेन में, दिस इज वन ऑफ द 4. ऐसे ही वहाँ देखिए 1, 2, 3 एंड 4. एक प्रोपेलर, एक इंजन. ये प्रोपेलर, ये रियर है, उसमें 4. ये फ्रंट, उसमें 4. इट्स अ कोएक्सियल कॉन्ट्रा रोटेटिंग प्रोपेलर्स. उसको यहाँ पर माउंट करके शाफ्ट के ऊपर फिक्स किया जाता है. बैक साइड जो है एंटी क्लॉकवाइज, फ्रंट साइड क्लॉकवाइज, ये उसकी रोटेशन. एक इंजन की कैपेसिटी 15,000 हॉर्स पावर. इन वेट ऑफ ईच इंजन इज 5,200 kgs. सो 4 का कितना, ऑलमोस्ट 21,000 kgs जितना हुआ. फ्यूल लेने के लिए 10 टैंक है. फुल लोड करने के बाद वी कैन कैरी 1,07,000 लीटर्स ऑफ फ्यूल. अब 1,07,000 लीटर फ्यूल लोड, 21,000 kgs ऑफ इंजन्स, 10 सोनोबॉय, 3 मिसाइल, 6 बॉम्ब, 10 आदमी. प्लेन के अंदर की दूसरी सारी मशीनरीज इंक्लूडिंग द बॉडी ऑफ द एयरक्राफ्ट. बॉडी नोज टू टेल उसकी लेंथ है 53 मीटर्स, हाइट इज 13 मीटर्स एंड विथ एज आई टोल्ड यू 50 मीटर्स. इट्स अ ह्यूज बॉडी. तो ये सब कुछ मिलाने के बाद जब टेक ऑफ होता है प्लेन,
तो प्लेन का टोटल वेट इट कम्स टू 1,85,000 kgs। और उतना लोड लेने के बाद इट कैन फ्लाई एट द मैक्स स्पीड ऑफ 900 किलोमीटर्स पर आवर और 1 घंटे में फ्यूल कंजम्पशन 6,000 लीटर्स। सो द लार्जेस्ट, द हेवीएस्ट एंड द फास्टेस्ट फ्लाइंग टर्बोप्रोप एयरक्राफ्ट इन द वर्ल्ड आज की तारीख तक TU-142। ओके, क्लियर? ये 10 पैराशूट और 10 सीट प्लेन में रह गए हमेशा। प्लेन में जैसे ही बोर्ड करेंगे सीट पे बैठने के बाद एवरीबडी हैज टू टाई अप द बेल्ट्स। बेल्ट के साथ में, हर एक के बेल्ट के साथ में एक पैराशूट और वहाँ एक राफ्ट है छोटी वाली, सिंगल बेड राफ्ट। ये दोनों चीज़ को फोल्ड करके रखा जाएगा। प्लेन में अगर कोई इमरजेंसी आई, सपोज आग लगी, सबको ऑर्डर मिलेगा भाई एवरीबडी हैज टू जंप आउट। पहला ऑफिसर जंप करेगा कौन? जो पीछे बैठा है गनर, उसकी कैबिन अलग है, ही इज अलोन। उसकी इमरजेंसी एग्जिट से वो नीचे जंप कर लेगा। 9 आदमी हम जो आगे बचे हैं, प्लेन में आप देखिएगा एक एस्केलेटर बना है, ट्रांसपोर्टर, 1 बाय 1 सब बैठ जाना है उसके ऊपर, उसको ऑन कर दिया जाए, धीरे धीरे आगे बढ़ेगा वो। इमरजेंसी एग्जिट जैसे ही आएगी, सबसे पहले अगर मैं बैठा हूँ, एस्केलेटर विल पुश मी आउट ऑफ द प्लेन। प्लेन से बाहर हवा में आने के बाद ये डी हैंडल शोल्डर पे रहता है, आई हैव टू पुल इट। पुल करने से ये पैराशूट खुलेगी, नहीं पुल कर सका पैराशूट नहीं खुलेगी। 1 पैराशूट से आई हैव टू कम डाउन। अब नीचे आते आते जो लेवल, जमीन का लेवल, समुद्र का लेवल, कोई भी लेवल से 7 किलोमीटर डिस्टेंस बचेगा, पैराशूट ऑटोमेटिक खुलेगी। जमीन है तो आई जंप, समुद्र है तो मेरे पास वो राफ्ट है, उसकी रोप काट के समुद्र में ड्रॉप करना है उसको। समुद्र में जैसे वो ड्रॉप होगी, छोटा सिलेंडर रहता है उसमें CO2, विद अ टच ऑफ सी वाटर वो सिलेंडर एक्टिवेट होके ऑक्सीजन सप्लाई राफ्ट को चालू करेगा। जब तक हम नीचे आते हैं, राफ्ट पूरी इन्फ्लेट कंडीशन में तैयार रहेगी, पूरी फुल करके। इसमें जितनी भी चीज़ें यहाँ रखी है, इन सब चीज़ों को नीचे एक बैग है, उसमें पैक करके ये 6 मैन राफ्ट में रखा जाता है। अब समुद्र में आने के बाद पहला काम, व्हाट इज द प्रायोरिटी? टू सेंड द मैसेज टू द रेस्क्यू टीम, SAR, सर्च एंड रेस्क्यू, कि हम लोग समुद्र में फंसे हैं। मैसेज भेजने के लिए पूरे कम्युनिकेशन इक्विपमेंट है, रेडियोस, ट्रांसमीटर्स, एंटेना, एक फ्रीक्वेंसी पिकअप करके वहाँ मैसेज भेजना है। उन्होंने मैसेज सुन के हमको रिप्लाई दिया कि भाई 1 घंटे 2 घंटे में आके आपको बचा लेंगे, इट्स ओके। ड्यू टू एनी रीजन मैसेज वहाँ नहीं पहुँच रहा है, सिग्नल नहीं मिल रहा है, वेदर खराब है, जो भी है, अगर राफ्ट में रुकना पड़ा तो विद ऑल दिस थिंग्स वी कैन सर्वाइव टिल 28 डेज इन द राफ्ट। अगर धूप है, बारिश है, तो राफ्ट को पूरी ऐसा चेंज किया जा सकता है इन द टेंट से। अब 2 दिन 3 दिन 4 दिन खाना जो था खत्म हो गया, इमरजेंसी फूड। ये ब्लू बॉक्स जो है उसमें एक बिस्किट है, विटामिन एस बिस्किट, 1/4 पोर्शन अगर एक आदमी खा लेता है, कम से कम 18 आवर्स उसको भूख नहीं लगती। पीने का पानी, एक आदमी का 1 पैकेट, अगर 28 दिन तक रुकना पड़ा तो 1 पैकेट पर सबको 28 दिन चलाना है। हेल्थ प्रॉब्लम हुआ तो फर्स्ट एड किट है उसमें। राफ्ट को कोई डैमेज होता है, उसकी रिपेयरिंग किट। पीछे जो गनर आपको बताया मैंने, उसकी ये बुलेट्स है, 23 mm कैलिबर बुलेट्स यूज होती है। अगर 4-5 दिन हो गए तो ऑब्वियसली मेंटली डिस्टर्ब हो जाएगा माइंड एकदम। तो माइंड डाइवर्ट करने के लिए फिशिंग हुक्स, बैठ के मछली पकड़ो और अपना टाइम पास करो। अगर चाहे तो नाइफ है डिफेंस की, उसमें मछली काट के वाटरप्रूफ मैच बॉक्स से लैम्प पे मछली को रोस्ट करके खाना है। मतलब ये सब कुछ है उसमें। जो है देख रहे हैं आप, 8 टायर रखते हो, 4 और 4, और छोटा वाला अंडर द नोज 2, टोटल 10 टायर। इसमें 12 kg नाइट्रोजन, इसमें 6 kg नाइट्रोजन। ये मिसाइल, एंटी सबमरीन गाइडेड मिसाइल, ये 3, और ये डेड चार्जर। आप लोग बॉम्ब बोलते हैं, बॉम्ब, ओके। तो ये 6, तो 3 और 6, दीज आर द मेन वेपन्स ऑफ TU-142। ये मिसाइल की लोडिंग चेक बढ़िया देखिए, हर एक के अपने अपने अलग चेम्बर्स हैं प्लेन में। आप देखिएगा कार्गो कंपार्टमेंट में, मिसाइल्स के अलग, सोनोबॉयज के अलग, बॉम्ब्स के अलग। उसको इलेक्ट्रिकल होइस के ऊपर रख के ऊपर लिफ्ट किया जाता है, बिकॉज मैन्युअली इट कैन नॉट बी लिफ्टेड। 615 kg एक मिसाइल का वेट होता है। ओके, ये साउंड आपने जो सुना है अभी, जब मिसाइल जब हिट करेगी सबमरीन को, उसका एक्सप्लोजन होगा, उसका साउंड है। और एक बार सबमरीन को मिसाइल लगने के बाद व्हाट इज द इम्पैक्ट ऑफ द हिटिंग यहाँ पर दिखाया गया, जो ब्लास्ट होता है वो, तो उसकी इंप्रेशन दिखाई। इन द सेम
टेल गनर अपनी गन से जब फायर करेगा फ्रॉम द रियर एंड, जो भी टारगेट सरफेस के ऊपर है बोट वगैरह। ओके, अभी ये जो लेडी आप देख रहे हैं ये स्विट्जरलैंड की थी, स्विस लेडी, उसका नाम था ईव योहान मेडे। ये एक आर्टिस्ट थी, प्रोफेशनल आर्टिस्ट शी वाज। अब इस लेडी ने शादी की एक महाराष्ट्र के आर्मी ऑफिसर से, उसको इंडियन नेशनलिटी मिली एंड हर नेम वाज चेंज टू सावित्री खानोलकर। अब जैसा आपको मैंने बोला कि शी वाज अ डिजाइनर आर्टिस्ट, तो इंडियन आर्म फोर्सेस के लिए सबसे पहला मेडल जो इसने बनाया वो मेडल था परमवीर चक्र, नाम आपने सबने शायद सुना होगा। एंड आफ्टर परमवीर चक्र, जो चक्र सीरीज के दूसरे अवार्ड्स है, वीर चक्र, महावीर चक्र, अशोक चक्र, इंक्लूडिंग द गैलेंटरी अवार्ड्स, PVSM, AVSM, इन सब को बनाने वाली ये लेडी सावित्री खानोलकर।